Achoo! Achoo! सर्दी, बुखार और खांसी के लिए रामबन काढ़ा। आइए सामग्री देखें। 6 तेज पत्ता और 1 चम्मच सौंफ लें। 8 से 10 काली मिर्च और 3 इलायची। 1 चम्मच जीरा और 6 लौंग। आधा छोटा चम्मच अजवाइन और आधा इंच ताज़ा हल्दी। आप हल्दी पाउडर का भी उपयोग कर सकते हैं। आधा चम्मच गुलाबी नमक या सेंधा नमक और 1 बड़ा चम्मच गुड़। 8 से 10 पुदीने के पत्ते। आधा इंच अदरक और आधा नींबू। अजवाइन, लौंग, जीरा, इलायची, काली मिर्च और सौंफ को मूसल में पीस लें। मूसल में दरदरा पीसे। तेजपत्ता को 2 हिस्सों में तोड़ लें। अदरक और हल्दी को छीलकर धो लें और कद्दूकस कर लें। काढ़ा बनाने के लिए बर्तन को गैस चूल्हे पर रखें। अभी गैस चालू कर ले। अब बर्तन में 4 ग्लास पानी डालें और उबलने दें। तोड़े हुए तेज पत्ते डाल दें। इसमें पिसी हुई सामग्री डालें। कद्दूकस किया हुआ अदरक और हल्दी। पुदीने के पत्ते और गुड़ डालें। इसमें गुलाबी नमक, जिसे सेंधा नमक भी कहते हैं, डालें। आप काला नमक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा नींबू निचोड़ें। इसे धीमी आंच पर कुछ मिनट तक उबलने दें। चम्मच से अच्छी तरह मिलाएं। तब तक उबालें जब तक पानी का रंग न बदल जाए। अगर काढ़ा उबलने पर आधा हो जाए तो समझ लीजिए कि यह तैयार है। काढ़ा अब तैयार है। गैस चूल्हा बंद कर दें। अब स्टेनर की मदद से काढ़े को गिलास या कप में डालें। प्लास्टिक के कप या गिलास का उपयोग न करें। इस काढ़े को दिन में 2 बार हल्का गर्म या गुनगुना पिएं। केवल 100 से 200 मिलीलीटर ही सेवन करें।